महाकाल का स्मरण मन को नई शक्ति देता है, नए रास्ते दिखाता है। वो रास्ते जो किसी को दिखते नहीं पर शिव भक्त को अंदर से दिखने लगते हैं। शिव ध्यान है जहां समस्याएं छोटी लगने लगती है, जहां असंभव भी संभव दिखता है। तो अगली बार जब जीवन कहे अब कुछ नहीं हो सकता, तब दुनिया को जवाब मत दो, त्रिनेत्र वाले को याद करो, शिव को महसूस करो। तुम देखोगे जहां दरवाजे बंद हुए थे वहीं से रास्ते बनने लगेंगे, क्योंकि जिसके मन में शिव है